हेलो फ्रेंड्स, मैं विनोद कुमार मौर्य आज आपके लिए बहुत इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आ गया हूँ। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप रियलमी नार्जो 20 और 20A में रिंगटोन कैसे सेट करेंगे। जैसे फ्रेंड्स, आपके जो डाउनलोड किए हुए सॉन्ग्स होते हैं, आपके जो फाइल्स में मनपसंद सॉन्ग्स होते हैं, आप उन्हें रिंगटोन के लिए कैसे यूज़ करेंगे आज की इस वीडियो में आपको बताऊँगा। और फ्रेंड्स, मैं आपको बताऊँ कि आपके जो फ़ोन में रिंगटोन होते हैं, आप उन्हें चेंज करके दूसरी रिंगटोन को कैसे सेट करेंगे। मैं आपको उसकी पूरी प्रॉपर सेटिंग बताऊँगा और फ्रेंड्स, मैं आपको उसको सेट करके भी दिखाऊँगा कि आप किस तरीके से अपने रिंगटोन को सेट कर सकते हैं रियलमी नार्जो 20 और 20A में। बस फ्रेंड्स, आपको इस वीडियो में स्टार्टिंग से लेकर एंड तक बनाए वीडियो को थोड़ा भी स्किप नहीं करना। वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर देगा सब्सक्राइब और बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पे क्लिक कर देगा ताकि आने वाली हर वीडियो को अपडेट में आपको सबसे पहले और हमारी इस वीडियो को कर देगा लाइक, जिससे मोटिवेशन मिल सके। और फ्रेंड्स, अगर आपको सेटिंग से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम तो आप मेरी इंस्टाग्राम आईडी विनोद कुमार मौर्य 43 मुझे फॉलो करना भूलिएगा। मैं इंस्टाग्राम आईडी का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। सो फ्रेंड्स, चलिए आज की वीडियो को हम शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स, आपको क्या करना है, सबसे पहले फ्रेंड्स आपको सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने का फ्रेंड्स आपको स्क्रॉल थ्रू नीचे आना है। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन का, आपको उस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको सामने कुछ इस तरीके का पेज इंटरफेस होगा। आपको छोड़ने थोड़ा नीचे आना है। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा रिंगटोन का, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने फ्रेंड्स, यहाँ पे आपकी परमिशन रिक्वेस्ट आएगी, आपको उसको अलाउ करना है। इसको अलाउ करने में फ्रेंड्स, यहाँ पे आपके सामने नीचे दे रखे हैं आपके फ़ोन की रिंगटोन्स दे रखी है। सो फ्रेंड्स, यहाँ से आप अपने फ़ोन की रिंगटोन को सेट कर सकते हैं। जैसे फ्रेंड्स, आपको यहाँ से कोई दूसरी रिंगटोन को सेट करना है तो फ्रेंड्स, आप यहाँ पे आपके सामने बहुत सारी रिंगटोन्स दे रखी हैं। यहाँ से आप कोई से भी रिंगटोन को अपने फ़ोन में सेट कर सकते हैं। जैसे फ्रेंड्स, आपको दूसरी रिंगटोन को सेट करना है, आप क्या करना है, आपको यहाँ पे किसी भी रिंगटोन पे क्लिक कर देंगे तो फ्रेंड्स, आपकी वो रिंगटोन आपके फ़ोन में सेट हो जाएगी। सो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप किसी भी रिंगटोन को सेट कर सकते हैं। आपको कोई सी रिंगटोन को सेट करना, आप उस पर क्लिक कर देना, उस पर क्लिक करते हैं फ्रेंड्स, आपकी वो रिंगटोन आपके फ़ोन में सेट हो जाएगी। सो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप अपने फ़ोन की रिंगटोन को सेट कर सकते हैं। अब मैं आपको बताऊंगा अपने फाइल्स की रिंगटोन को कैसे सेट करेंगे जो फ्रेंड्स आपने डाउनलोड किए हुए सॉन्ग्स हैं। जैसे फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको कस्टम के नीचे एक ऑप्शन दे रखा है सेलेक्ट फ्रॉम फाइल्स का, आपको उस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करना है फ्रेंड्स, यहाँ पे आपके सामने परमिशन रिक्वेस्ट आई, इसको अलाउ करना है। इसको अलाउ करना है फ्रेंड्स, यहाँ पे आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज इंटरफेस हो। यहाँ पे फ्रेंड्स आपके जो फाइल्स में डाउनलोड किए सॉन्ग्स हैं, यहाँ पे फ्रेंड्स आपके आ जाएंगे। सो फ्रेंड्स, यहाँ से आप अपने रिंगटोन के लिए उन्हें सेट कर सकते हैं। जैसे फ्रेंड्स, आपको कोई सा भी सॉन्ग अपने रिंगटोन के लिए सेट करना है, आपको कहना है, आपको उस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करते फ्रेंड्स, वो सॉन्ग आपका डाउनलोड रिंगटोन के लिए सेट हो जाएगा। सो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप कोई सा भी सॉन्ग अपने फ़ोन में रिंगटोन के लिए सेट कर सकते हैं। अगर आपको दूसरा सॉन्ग करना है तो फ्रेंड्स, आपको क्या करना है, आपको उस पर क्लिक कर देना। उस पर क्लिक करते फ्रेंड्स, वो सॉन्ग आपका रिंगटोन के लिए सेट हो जाएगा। फ्रेंड्स, इस तरीके से आप अपने मनपसंद रिंगटोन या फिर फ्रेंड्स आपने जो फाइल्स में डाउनलोड किए हुए सॉन्ग्स हैं या फिर फ्रेंड्स आप अपने फ़ोन की रिंगटोन को सेट कर सकते हैं। मैंने आपको उसकी पूरी प्रॉपर सेटिंग बता दी और मैंने आपको सेट करके भी दिखा दिया कि किस तरीके से आप रियलमी नार्जो 20 और 20A में रिंगटोन सेटिंग करें। बहुत ही इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट हिडन सेटिंग थी। इस वीडियो के लिए एक लाइक बनता है। और फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसा लगा आप में कमेंट करके बता सकते हैं। और अगर आपको रियलमी नार्जो 20 और 20A से रिलेटेड और वीडियोज़ देखनी है तो मैंने उसका भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है। मिलता हूँ आपको ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। बाय बाय, टाटा, थैंक यू।